बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद सफ़दर। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल मेहरिया डेयरी फार्म। दोस्तों, आज मैं आपकी खिदमत में दो अनमोल हीरे लेकर आया हूं। माशाल्लाह दोनों गब्बन बछड़ियाँ हैं। पहली बछड़ी देखें, माशाल्लाह प्योर इंपोर्टेड ब्रीड के साथ 5.5 मंथ की गब्बन, खूबसूरत हिफरा है। थप्पा प्रिंट देखें, स्ट्रक्चर देखें, इनका हाइट देखें, इनकी खूबसूरती देखें। दोस्तों चाल ढाल देखें, ब्रीड पे फोकस करना है आपने। इसकी ब्रीड चेक करें, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत ब्रीड है। दोस्तों नंबर 2 पे चेक करें, ऑस्ट्रेलियन फ्रीजियन 3 मंथ की गब्बन, बड़े बड़े स्ट्रक्चर में, अभी मुंह से खीरी है। दोस्तों 2 गब्बन बछड़े मेरे पास मौजूद हैं। इन दोनों की जो हमने डिमांड रखी हुई है 7,25,000। अगर कोई एक ख़रीदेगा उसका स्क्रीनशॉट भेजेगा, अगर कोई दोनों ख़रीदेगा 7,25,000। हल्की फुल्की कमी पेशी हो जाएगी।